हे गाइस, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज सुबह सुबह मैडम जी और मेरा पार्सल आया है। देखते हैं उसमें क्या है। लेट्स गो। एक आया है प्लास्टिक के डब्बे और मेरे लिए मैंने लिया है फेस मास्क और हाथ के मोजे। सुबह होते ही हमारे घर आ चुके हैं मेहमान और उनको आना है अंदर। आ जाओ। पर गाइस ये थोड़ा सा शर्माता है और इनको थोड़ा बहुत लगा भी है, इसलिए शायद नहीं आ पा रहा है। ये देखो, इनके कान में थोड़ा सा लगा है। पता नहीं क्या हुआ है, पर इसे हुआ है कुछ। उनको ट्राई करेंगे दवाई लगाने की, और जो दवाई हो बहुत तेज़ है, उनको इतनी जलन करेगा कि मैं बता नहीं सकता। तो इनकी दवाई आ चुकी है और हम लगाने की कोशिश करेंगे। आई होप कि ये मुझे काट ना ले बस। ये यहाँ आके छुप चुका है। बाहर इनको गर्मी हो रही थी तो अंदर आने की सोच रहा है, पर अब वो बस सोच ही रहा है कि अंदर जाऊं या ना जाऊं। कहीं अंदर जाने के बाद फिर से दवाई ना लगवा दे। उसने दवाई भी पूरी निकाल दी है, देखो।
सो फाइनली गाइस चूहा सही सलामत बाहर निकल चुका है और अब मैं वीडियो को करता हूँ एंड आई होप यू लाइक दिस, कमेंट एंड सब्सक्राइब। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।